ओए चुम्मी कर रही हैं। Okay, the first you can look at our camera, please. Brother, they are doing chummi. My YouTube video will get censored. हाथी ना पाल ले एक वैसे नहीं मजाक के अलावा तुम्हें पाला तो है। हम लोग जी वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। जिन लोगों को नहीं पता हम लोग थे बाली इंडोनेशिया। पैक जो है ना हमारे इसलिए पैक हुए हैं क्योंकि यार ये अपना होटल ने जो है ना एक्सटेंड नहीं करने दिया। और ये होटल तुम लोग को पहले से थोड़ा डिफरेंट लग रहा होगा क्योंकि इससे पिछले होटल वालों ने भी हमें निकाल दिया है यार। गजब बेइज्जती है। कोई हमें बर्दाश्त ही नहीं कर रहा है यार, समझ नहीं आ रही मुझे। एनीवेज वेलकम बैक हो गया तुम सबका अनदर व्लॉग के अंदर। अगर अभी तक तुम लोगों ने डक्की भाई व्लॉगिंग ज्वाइन नहीं किया हुआ तो कर लो लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो क्योंकि आज हम लोग जाने वाले हैं बाली जू। एनी जू नहीं है भाई, आपके आसपास जानवर फिर रहे होंगे। हाथी की सवारी करेंगे भाई, हम हाथी के ऊपर बैठ के जू फिरेंगे भाई। तो खैर अभी जो है ना रेडी शेडी हो गए हैं, ठीक है। सामान समून भी पैक कर लिया क्योंकि उन्होंने जो है ना हमें होटल से निकाल दिया है। अंजी रेडी हो, चलो जी निकले। आओ जी, वही हमारी गाड़ी आ गई है मैडम की। हाउ आर यू मैडम? हाउ आर यू? टुडे वी गोइंग बाली जू। Yeah, thank you. Drive fast, okay? We already late, very late. Yeah. तो यार जू हम लोग पहुंच गए हैं। सही है, माहौल तुम लोग देख सकते हो काफी मजेदार किस्म का है। बच्चे सच्चे आए हुए हैं, फैमिली फुमली आई हुई है। तो यहाँ पे जो है ना टिकटिंग हाउस है, पहले जो है ना टिकट पकड़ लेते हैं यहाँ से। थैंक यू। यार टिकटें वगैरह तो हम लोगों ने पकड़ ली हैं, ठीक है। अभी जो है ना हम यहाँ पे आए हैं अपना कैफे एंड शॉप। यहाँ पे देखते हैं अगर कुछ खाने को मिल गया, क्योंकि नाश्ता नुश्ता तो किया नहीं हुआ। पहले तो पानी की बोतल पकड़ लेते हैं एक, बाकी एक ये ले लेते हैं, ठीक है। एक ये ले लेते हैं भाई। नाश्ते में जो है ना हमें यही चीजें खानी पड़ती हैं, चिकन चुकन खा नहीं सकते आप भाई। जान में जान आई है अभी जो है ना ये चिजिया मिजिया मुकाते हैं, ठीक है। फिर निकलते हैं आगे जू की तरफ। A few moments later. भाई वैसे कुर्बानी सामने आ रही है, बड़ी ईद भी आ रही है, पकड़ के ले ही ना जाए एक। वैसे इसकी कुर्बानी हो सकती है? नहीं मेरे ख्याल से हो सकती है। हाँ जी, इनका तो पूरा परिवार बैठा हुआ है यहाँ पे है। आओ जी, आया छेड़ने तो दो ना, ये भागी जा रहा है यार। बड़ा अजीब है यार, ये देखो जैसे जैसे मैं करीब आ रहा हूँ वो भागी जा रहा है। काट कैसे देगा, कुत्ता थोड़ी है। इसको छेड़ते हैं, पुंडी कर रहा है बैठे बैठे अपनी मस्ती में। हाँ ये देखो कुछ भी नहीं कह रहा, कुछ भी नहीं कह रहा। अगर वैसे हाथ हूथ फेरने तो कर लो, कुछ नहीं कह रहा। ये देखो बच्चा है भाई अपना, टेंशन नहीं लेनी भाई। वो अपनी मस्ती में यार, उसका मूड देखो, चिल मार रहा है वो यहाँ पे। ये लोगों को देख के कह रहा है कि यार ये कितने बेवकूफ हैं, मुझे देखने के लिए जो है ये 20,000 रुपए खर्च रहे हैं। ओके भाई ख्याल रख, निकल लो। हाँ जी, सोया हुआ था उसको जगा दिया हमने है। अच्छा भला सोया हुआ था, ऐसे घूर रहा है जैसे पता नहीं मैंने इसकी चॉकलेट चुरा के भाग गया हूँ। ऐसे घूर रहा है जैसे मैंने इसका उधार देना है। कसम से उसका मुंह देखो, ऐसे घूर रहा है जैसे मैंने इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन डायरेक्ट मुझे देख रहा है। ओए होए होए भाई, उसने एक्सप्रेशन दे दिया है। आकर किस चीज की दिखा रहा है समझ नहीं आ रही मुझे है। ओए अब तो इसने इवल लुक दे दिया। अब तो ये फाइनल बैटल करने वाला है, अब तो ये सीधा अटैक करेगा भाई। आए इसने लुक दे दिया भाई, अभी देखना। पार के हाथ में दे देगा, हाथ ना लगाई हुए। पूछा मैंने कुछ, वो तंग आया है अपनी जिंदगी से यार। वही अभी जो है ना तोते बैठाने लगे हम लोग अपने बाजू पे। ओए भाई चेक करो यार। ओए चुम्मी कर रही हैं। Okay, the first you can look at our camera, please. Brother, they are doing chummi. My YouTube video will get censored. चलो बस। ये क्या है? ओ इधर आ, पास तो आना यार। पास ये एक तो मेरे से डरते क्यों है जानवर यार, समझ नहीं आ रही। जितना ऊंचा बोल रहे हो डरना ही है। अंदर घुस जाओ भाई, अंदर घुस, अंदर मर जाओ। अबे अपना काम कर। अंदर मर जाओ भाई। जान नहीं लग रहा। डोरेमोन का जियान भाई भाई। डोरेमोन का जियान भाई, कसम से डोरेमोन का जियान भाई, कसम से यार डोरेमोन का जियान लग रहा था वो। ओए यार वो शुगर मेला लाओ यार मारा जाया। बस वहां पे बैठ के मीटिंग कर रहे हैं कि यार इस कुत्ते को कैसे भगाए यहाँ से। क्यूट है यार, इनको को पानी में जम मारे यार, इसका मजा नहीं आ रहा। मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ। टर्टल का साइज देखो भाई, और उसके साथ एलिगेटर भी है। ओए
वो भी जिंदा है, टर्टल के साथ मगरमच्छ रखा हुआ है। ये अगर खा गया उसको फिर लकड़ी का पीस। नकली नहीं है, असली है भाई। अभी उसकी आंख हिली है। अब जो है ना हम लोग एक बस की तरफ आ गए हैं और इस बस के ऊपर बैठ के जो है ना हम लोग एक जगह पे जाएंगे जहाँ पे हम लोग एलिफेंट राइड करेंगे। या वी कैन गो ऑन टॉप। ओह थैंक यू। आजू ऊपर आजो, अरु ऊपर आजो। ओए खाली है भाई। भाई आपके भाई की जब एंट्री होगी जू के अंदर तो फिर जाहिर है सारों का बस से उतरना तो बनता है। मजे की बस है भाई, ऐसा लग रहा है स्कूल का ट्रिप जा रहा है। तो भाई एलिफेंट राइड है, मजा आएगा भाई। भाई वो चेक करो भाई, हाथी की सैर, वो भी पानी के अंदर। पानी के अंदर जो है ना हम लोग हाथी की सैर करने वाले हैं भाई। चलो जी अब नीचे उतरते हैं, ठीक है, जाते हैं हाथी की तरफ, अपना हाथी बुक करते हैं जो सबसे बड़ा होगा। भाई भालू चेक करो यार, आए भालू इधर आया यार। यार ये जैसे ही मैं कोई आता हूँ भाग जाते हैं। इधर आ इधर आ इधर आ यार, इधर तो आना यार, 2 मिनट पास आ पास आ पास आ पास आ पास आ पास आ। हाँ जी आजा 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 आजा। यार ये क्या लाल कलर की पोटी करता है, समझ नहीं आ रही भाई। बालू चेक करो यार। वैसे मैं तो कहता हूँ कि इंडोनेशिया वालों को मुझे भी अपने जू में रख लेना चाहिए है, फ्री में है। यहीं पे नुक्कड़ में मेरी कोई जगह बना दे हैं, फ्री में रहेंगे, फ्री में खाएंगे, पैसे भी लेंगे लोगों से। क्या सोच है रे तेरी। यार मुझे नहीं पता कि बाली वालों ने मेरे दोस्तों को भी अपने जू में रखा हुआ है। अरे कर क्या रहे हैं वो, देखो नाक के अंदर उसने डाल दिया है अपना, अब शायद बाहर निकालेगा और खा जाएगा। हाँ नाक के अंदर उंगली डाल रहा है, अभी देखना। आए आए मस्त हो गया, सो गया भाई। बड़ा प्यारा लग रहा है, बिल्कुल तुम पे गया। साइज देखो, वो देखो, ओए साइज देखो एलिफेंट का भाई। बंदा उसके सामने इतना सा लग रहा है भाई। चलो यार चले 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 चले। हेलो हाउ आर यू, आवर बुकिंग विद एलिफेंट राइड। तो भाई अभी जो है ना यहाँ पे बुकिंग शुकिंग हो रही है, फिर हम लोग जो है ना हाथी की सैर करते हैं। फिर मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ क्या शुगर लगता है। फिर होए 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 ओए फिसल रहा है। अगर एमी उसको बीच में गुस्सा चढ़ गया और उसे भागना शुरू कर दिया फिर है भाई। अभी जो है ना हम लोग एनिमल राइड करते हैं, ठीक है, उसके बाद जो है ना ये फ्रूट्स तुम लोग देख रहे हो, ये भी जो है ना हम लोग खिलाएंगे हाथी को। बैठ जो कुछ नहीं होता, कुछ नहीं कहेगा यार, वो प्रोफेशनल है। उसकी जान निकल गई है भाई। On the elephant, he will not do anything? Oh wow. भाई एलिफेंट के ऊपर खड़े हो गए हैं हम, उससे कुछ कहा ही नहीं, दोस्त है हमारा। होए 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 ब्रदर गो फास्ट ब्रदर, इज स्लो इज बोर्डिंग। ओए हाथी को छेड़े। ओए ये कैसा टेक्सचर है, ऐसा लग रहा है मैं किसी गलत जगह हाथ लगा रहा हूँ, समझ रहे हो। ओए वो देखो, वो पीछे देखो, ओए वो गिर गया। हाँ भाई हाथी हमारा चल पर है भाई। वो देखो बेचारा, वो कह रहा है मेरे भी ऊपर कोई बैठ जाओ। हाथी ना पाल ले एक, वैसे नहीं मजाक के अलावा। तुम्हें पाला तो है। ओ बगैर ड्राइवर के आ गया ओए, ओ बगैर ड्राइवर के आ गया। ये मेरे ख्याल से इसकी बेगम है। व्हाट इज हर नेम? मॉली। मॉली, ओ मॉली, मॉली माय फ्रेंड। उसी छोड़ी। ओए वो देखो, ओए एक और आ गया ओए ओए। अगर इसका नाम मोली है तो इसकी बहन का नाम छोली होगा और इसके भाई का नाम कोहली होगा, विराट कोहली। अच्छा रुको, इसकी मैं डुई पे चरापा मारता हूँ, देखते हैं कुछ करेगा तो। नहीं नहीं देखना लेवल। ओए अरू अरू वैसे छेड़, उसने दुम मारी है भाई, कसम से उसने दुम मारी है। मैं उसकी चुप हो गया वो। ओए वो देखो, वो गुस्सा कर रहा है भाई, वाइब्रेट कर रहा है भाई। अभी देखो उसने फ्रेश फ्रेश पेशाब किया, ऐसा लग रहा है जैसे बारिश होके हटी है। इतना कीचड़ उसने खड़ा कर दिया बैठे बैठे। भाई देखो ये उसकी टट्टी है, बिल्कुल उसने जो है ना बिल्कुल ऑर्गेनाइज टट्टी, जिस तरह गोल गोल दबा के। ये देखो ऐसा लग रहा है कोकोनट गिरा हुआ है। अभी देखना उसको खाना डालेगा, गाजर डाल दी पूरी है। वो देखो उसने अपनी नाक से पकड़ी है और खा गया। हंगरी हंगरी ब्रदर प्लीज फीड हिम। उसने जमीन पे फेंक दिया। अब वो जाएगा। अच्छा आगे चल ही नहीं रहा था, रुक गया था। वो कह रहा था कि भाई रोटी छोटी फेंको ताकि मैं मजीद चलूं। भाई अब जो है ना हाथी को पानी के अंदर से गुजारने लगे हैं हम, लेकिन वो उससे पहले कह रहा है मुझे रोटी खिलाओ ताकि हम जो है ना पानी के अंदर मजीद शुगर लगाएं। वो उसको जोर लगा रहा है। ओए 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 वो देखो भाई ऐसे पेशाब कर रहा है जैसे पता नहीं पाइप से पानी आ रहा हो। हाँ। यार वीडियो कंटिन्यू करने से पहले मैं तुम लोगों को बता दूं अबाउट मोस्ट बेट, जो नंबर 1 बुक मेकर इन पाकिस्तान है। और अलग अलग तरह की आपको गेम मिलती हैं, जैसे कि एविएटर, अंदर बार, क्रैश एक्स, जेट एक्स, पोकर, स्लॉट एक्सेट्रा। और आप लोग रियल कैश प्राइजेस जीत सकते हो इन गेमों को खेल के। मिलियंस ऑफ पीपल यूज मोस्ट बेट एंड विन अ लॉट ऑफ प्राइजेस एवरी डे। अगर आप स्पोर्ट्स एक्सपर्ट हो और भाई आपको काफी चीजों का पता है स्पोर्ट्स रिलेटेड, तो आप अपने आप को ट्राई कर सकते हो। फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस, कबड्डी, हर चीज है भाई। मोस्ट बेट जो है इंस्टेंट डिपॉजिट और विड्रॉल कर लेता है, जैज कैश, इजी पैसा, पाकिस्तानी बैंक अकाउंट्स वगैरह सब काम करते हैं। कोई कमीशन नहीं है, कोई डिले नहीं है। 24/7 कस्टमर सपोर्ट भी
अवेलेबल है। तो यार सीक्रेट प्रोमो कोड जो के है डक्की, वो मैं यहाँ पे लिख दूंगा, वो प्रोमो कोड है सीक्रेट, नीचे लिंक दी होगी, वहाँ पे प्रोमो कोड के साथ साइन अप करना है। वेलकम बोनस फर्स्ट ड्यू पद पे 125% और 250 पिन इमीडिएटली मिल जाएंगे भाई। ज्वाइन करने के लिए नीचे लिंक दी होगी और एंजॉय। भाई एंट्री मारने लगे हैं पानी के अंदर। ओए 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 भाई एलिफेंट हमारा पानी के अंदर चला गया भाई। ओए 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 वो देखो पानी के अंदर। ओए पता नहीं क्या कर रहा है, पानी पी रहा है शायद। अरे भाई हमारी वापसी हो गई है। अरे मजा आया यार। चलो जी ध्यान से। सॉरी क्यों कह रही है उसको? हम उसके ऊपर बैठे हुए थे भाई, वो बना इसलिए है कि हम उसके ऊपर बैठे हैं। सॉरी तो ही कह रही हो भाई, पैसे दिए हैं मैंने इसको, 40,000 रुपए दिया है इसके ऊपर बैठने का है। तुम उससे माफी मांग रही हो यार। पाउंड लगाया हमने उसके सारे को यार। क्या पाउंड लगाया उसको। तुम्हारे कैमरे में आया था भाई। वैसे तो उन्होंने ये हमें पकड़ाया कि आप जो है ना हाथी को खिला दो, लेकिन मेरा दिल कर रहा है हम खुद ही खा रहे हैं। कसम से बड़ा मजे का लग रहा है। फ्रूट बास्केट, वेजिटेबल बास्केट बड़े मजे की लग रही है भाई, लेकिन ये आया है इसके लिए भाई। कैसे हो? खिलाता हूँ, सब्र तो करना यार। कुछ नहीं कहेगा। और तुम फ्री में हो रहे हो, तुम्हारे ऊपर तो हम बैठे भी नहीं है, इसके ऊपर बैठे थे। तो पहले जो है ना हम लोग ये खिलाते हैं इसको। हम लोग दो सामने आ गए भाई, सब्र करना यार। सच में मारेगा वो? मारेगा और बड़ा गंदा मारेगा भाई। ओ उसे भी गिर गया नीचे। नहीं उठा के खा गया। नहीं मुंह कैसा? सर का मुंह कैसा है? सबर कर, वो मुझे खाने लगा है। वो कह रहे मुझे खिला नहीं रहे, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। मुंह खोल के बैठ गया, पास आके कुछ नहीं कह रहा। ओए पैर दोबारा। तुम भी मुंह खोलो ना यार। Nope. वो पकड़ रहा है। उसने पकड़ लिया। ओपन आ। Nope. चलो कोई नहीं, बस कर, मुंह बंद कर, 4 दफा हो। थैंक यू सो मच ब्रदर। मुफासा। चक्कर लगा रहा है बस। उसका नाम है ऑयली। भाई बड़ा हरामी लग रहा है भाई। फॉक्स का बच्चा छोटा सा है, लेवल का लग रहा है ये भी है, साइज छोटा है इसका, लेकिन स्केरी लग रहा है भाई। और बस यहाँ पे खड़ा हुआ है, कुछ कर भी नहीं रहा। अच्छा एक और भी है, लेकिन वो सोया हुआ है बेचारा। और इसको देखो भाई, हरामी लग रहा है यार। इस तरह के जानवर जो है ना पालने का बड़ा दिल करता है, लेकिन ना टाइम नहीं है। ओए होए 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 76 मुर्ग। तुम्हें पता है इनका इतना बड़ा अंडा होता है, और उसको खा भी सकते हैं, उसका ऑमलेट भी बनता है। अच्छा? बाकी में इनका इतना बड़ा अंडा होता है जितने 10 मुर्गियों का अंडा होता है ना, उससे भी ज्यादा। बड़ा प्यारा होता है, तमीज होता है, तमीजदार आदमी है भाई, लेकिन भागते सही। ये देखो, ये अलग टाइप का बंदर है भाई। ओए होए होए इसकी शक्ल देखो, ओए स्केरी लग रहा है वो। देखो ऐसा लग रहा है जैसे काला जादू करने वाला है। कसम से ऐसा लग रहा है जैसे काला जादू कर देगा अभी फटाफट। घूम के जो है ना, ओए भाई ये पता नहीं क्या है। उल्लू नहीं है वो यार, आउल नहीं है। ओए होए होए ओए भाई, टार्जन है भाई पूरा। अपने पाँव से कुछ निकाल के खा रहा था। तो खाने दो ना, वो देखो ना यार, उनका भी बड़ा दिल करता है यार, उनका भी दिल करता है खाने पीने को। तो अपनी जुएं तो ना खाए। वो देखो, वो देखो, वो लकड़ी के ऊपर कोमोडो ड्रैगन भाई। वो एक और भी है। ओए कमाल भाई, कमाल। ओए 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 ओए, ये इस कलर का भी है एक।
वो देखो, ऑरेंज सा। हाँ वही मैं कह रहा हूँ, green ऑरेंज भी है। ऑरेंज वाला भी है, वो भी है। ओए ये ऊपर भी है, ये देखो। ओ ये भी है। कसम से पता ही नहीं लगा कि ये बैठा हुआ है, इतना स्टिल होके बैठा हुआ था। ऐसा लग रहा जैसे पता नहीं कोई पार्ट ऑफ द लकड़ी है। ओए होए उसकी चिन देखो, उसकी चिन देखो भाई, भाई नीचे देखो जो उसकी प्यारा सा चिन देखो। वो एक नीचे भी है, उसका पैटर्न देखो यार। ओए वो देखो उसका मूड लग रहा है। वो देखो ये हिला ही नहीं अभी तक उस जगह से है। ये मुझे लगा ये अटैक के मूड में है। ये अटैक के मूड में है। क्यूट यार, क्यूट, बहुत क्यूट है भाई यार, ये कितना क्यूट है। वो देखो बस बैठा हुआ है, उसके पास जितना मर्जी मैं जाऊं वो कुछ भी नहीं कर रहा है यार। ओए यार ये वो लायन किंग के अंदर भी आता है ना, वो जो शरारती सा होता है। ये चेक करो भाई, ज़ीब्रा, मैंने बड़ी देर बाद देखा ज़ीब्रा भाई। ओए होए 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 होए, ये भी गधे की तरह का ही होता है। मतलब उसकी अगर तुम देखो ना, वो बॉडी बिल्कुल गधे की तरह ही है, डोंकी की तरह है, लेकिन पैटर्न चेंज है। शुक्र है ये लाहौर में नहीं है, नहीं तो हमारी कराइयों में भी आया था। वो देखो ओए! शेर का पूरा परिवार इधर है भाई, पूरी फैमिली इधर है। ओए होए होए होए, उसके ऊपर भाग गया भाई। वो देखो उसके साथ खेलने आ रहे भाई। ओए होए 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 होए, मैं तो कहता हूँ शेर पालते हैं और उसको फिर इतना बड़ा करते हैं, उसको फिर मजा आएगा भाई। है और कुछ करने को तो है नहीं अब। हमें खा जाएगा वो। हाँ वैसे ये ओए पकड़म पकड़ाई खेल रहे हैं भाई। आए ओए वो भी शुरू हो गया। लाडियां कर रहे हैं वो, असल में ऐसी शोर लगा रहे हैं। ओए ओए तो यार जू से हो गए थे हम लोग फारिग, बड़ा मजा आया। नींद बहुत ज्यादा आ रही है, अभी जा रहे हैं सीधा घर को। फिर तुम लोग को पता ही है हमारा होटल से भी हमें किक आउट कर दिया था, तो हमें जो है ना नया होटल ढूंढना पड़ेगा अब। तो अभी जो है ना हम लोग अपने पुराने होटल पहुंच गए। यहाँ पे जो है ना इनके पास हमारा लगेज पड़ा हुआ है, तो पहले हमें यहाँ से लगेज पकड़ना है, फिर हमें नए होटल जाना है। एक्सक्यूज मी, लगेज। ओके ओके, थैंक यू। ये लो, ये बैग पकड़ लो अपना। तो ऐसा सामान रख लिया, अब चलते हैं दूसरे होटल की तरफ। तो नए होटल के जो है ना हम लोग लॉबी आ गए हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है ना फटाफट करते हैं चेक इन, ठीक है। फिर तुम लोग को रूम भी दिखाता हूँ। हियर टुमारो आई विल कॉल यू, लेट यू नो व्हाट द प्लान। थैंक यू सो मच। नो प्रॉब्लम, बाय बाय। ये क्या मजाक है भाई, ये क्या डाउनग्रेड कर दिया हमने होटल यार, ये क्या दीवारें हैं भाई। चलो खैर कोई मसला नहीं, एक ही रात हमने रहना है, ठीक है। तो खैर यहाँ पे मैं ब्लॉग को एंड कर रहा हूँ। लाइक और सब्सक्राइब करके डक्की भाई व्लॉग गैंग को तुम लोगों ने ज्वाइन कर लेना है, बेल आइकन दबा के भाई। कल हमारा बाली इंडोनेशिया के इस एरिया में आखिरी दिन है, हम लोग फिर कहीं और जाएंगे आइलैंड वगैरह, तो खैर वो कल ही तुम लोग को पता लगेगा। तो खैर अभी लाइक और सब्सक्राइब करके डक्की भाई व्लॉग गैंग को तुम लोगों ने ज्वाइन करना है, बेल आइकन लाजमी दबाना है, और मिलते हैं कल। ओका।